छोटा सा दोस्तों देखो, मैंने गांव में दिखाया था ये नींबू कि दही में खाते हैं और इसको छान के खाते हैं। ये वही नींबू है। देखो हमने वाला जो पैक होता है छील छाल के थाली में रखे हैं और ये दही के डब्बे रखे हैं और एक नमक पीसा हुआ सिलपट में पीस के रखा है डब्बे में। और ये है चीनी। अभी बना के दिखाऊंगी तुमको, फोटो भेज रहा हूँ फिर देख लियो। दोस्तों देखो, नींबू बन के हो गया तैयार और वो भी कुकर में बना रखा है। बहुत ज़्यादा हो गया ना, ये देखो। ये आओ तुम भी खा जाओ नींबू। ये देखो, ये देखो ऐसे खाते हैं नींबू, हम ऐसे खाते हैं। देखो मस्त। तुम्हारे किचन में पाना करना।